दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे। दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे। मेरी जान मेरी दिलबर, मेरा एतबार कर लो। जितना बेकरार हूँ मैं, खुद को बेकरार कर लो। मेरी धड़कनों को समझो, तुम भी मुझसे प्यार कर लो। तुम भी मुझसे प्यार कर लो। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशप्रिया मैम और आज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं सबसे जबरदस्त पॉइंट सामान्य अध्ययन। तो इसमें जो है RRB ALP स्टेज 1 का सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है। तो इसमें जो है पहला सवाल है, गिंजी किला जिसे यूनेस्को विश्व धरोहर का दर्जा देने के लिए नामांकित किया गया था, किस राज्य में स्थित है? क्या बोला कि गिंजी किला, कौन? गिंजी किला जिसे यूनेस्को विश्व धरोहर का दर्जा देने के लिए नामांकित किया था, किस राज्य में स्थित है? तो तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट है डॉक्टर शंकर बाबा पुंडलिक राव पापलकर। डॉक्टर शंकर बाबा पुंडलिक राव पापलकर किसके जीवन को बेहतर बनाने के प्रति अपने समर्पण के लिए जाने जाते हैं? तो डॉक्टर शंकर बाबू पांडुलिक राव पापलकर किसके जीवन को बेहतर बनाने के प्रति अपने समर्पण के लिए जाने जाते हैं? तो दिव्यांग और निराश्रित बच्चों, दिव्यांग और निराश्रित बच्चों। नेक्स्ट है स्त्री इलेक्ट्रिक टोस्टर, स्त्री इलेक्ट्रिक टोस्टर, इलेक्ट्रिक ओवन, इलेक्ट्रिक केतली और इलेक्ट्रिक हीटर जैसे विद्युत उपकरण विद्युत धारा के किस प्रभाव पर आधारित होते हैं? क्या बोला? स्त्री इलेक्ट्रिक टोस्टर, क्या है? इलेक्ट्रिक टोस्टर, इलेक्ट्रिक ओवन, इलेक्ट्रिक केतली और इलेक्ट्रिक हीटर जैसे विद्युत उपकरण विद्युत धारा के किस प्रभाव पर आधारित होते हैं? ऊष्मीय प्रभाव पे। किस पे? ऊष्मीय प्रभाव पे। किसी परमाणु का परमाणु क्रमांक, किसी परमाणु का परमाणु क्रमांक किसके बराबर होता है? इसका आंसर हो जाएगा किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की कुल संख्या। किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की कुल संख्या। उत्तल दर्पण से प्रकाश के परावर्तन के मामले में, उत्तल दर्पण से प्रकाश के परावर्तन के मामले में जब प्रकाश की एक समांतर किरण परावर्तक सतह पर आपतित होती है तो परावर्तित प्रकाश कैसा प्रतीत होता है? उत्तल दर्पण से प्रकाश के परावर्तन के मामले में जब प्रकाश की एक समांतर किरण परावर्तक सतह पर आपतित होती है तो परावर्तित प्रकाश कैसा प्रतीत होता है? तो ये होता है मुख्य फोकस से अपसरित। क्या होता है? मुख्य फोकस से अपसरित। नेक्स्ट है तारों का टिमटिमाना किस परिघटना से संबंधित है? तारों का परिघटना किससे संबंधित है? तो प्रकाश के अपवर्तन से। किससे? प्रकाश से के अपवर्तन से। पदार्थ के कण किसके कारण निरंतर गतिमान रहते हैं? पदार्थ के कण किसके कारण निरंतर गतिमान रहते हैं? तो गतिज ऊर्जा के कारण। किसके कारण? गतिज ऊर्जा के कारण। कौन सा कोशिकांक एटीपी के उत्पादन से संबंधित है? कौन से कोशिकांक एटीपी के उत्पादन से संबंधित है? माइटोकॉन्ड्रिया। जब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जल के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या प्राप्त होता है? H3O+ और Cl- दोनों प्राप्त हो जाता है। ठीक है। नेक्स्ट है जेली में परिक्षिप्त प्रावस्था क्या होती है? जेली में जो परिक्षिप्त प्रावस्था होता है वह क्या होता है? तो वह जो है होता है द्रव प्रावस्था। क्या होता है? द्रव प्रावस्था। चुंबकीय दिक्सूचक उपकरण, चुंबकीय दिक्सूचक उपकरण विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग बिल्कुल नहीं करेगा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मस्तिष्क से निकलने वाली कपाल, मस्तिष्क से निकलने वाली कपाल तंत्रिकाएं तथा मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिकाएं मिलकर किसका निर्माण करती है? तो ये निर्माण करेगा परिधीय तंत्रिका तंत्रिका। किसका निर्माण करेगा? परिधीय तंत्रिका तंत्रिका। नेक्स्ट है यौगिकों का
यौगिकों की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोजन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रतिस्थापित करता, उसे क्या कहते हैं? ध्यान दीजिएगा। यौगिकों की एक ऐसी श्रृंखला जिसमें कार्बन श्रृंखला में स्थित हाइड्रोकार्बन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रतिस्थापित करता है, उसे क्या कहते हैं? तो समजातीय श्रेणी। क्या कहते हैं? समजातीय श्रेणी। एल्यूमिनियम, आयरन और जिंक। एल्यूमिनियम, आयरन और जिंक उन धातुओं को दर्शाता है जो ठंडे जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। तो वो क्या नहीं करेगी? अभिक्रिया। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में राष्ट्रीय पुरस्कारों का एक नया सेट शुरू किया है, जिसे राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। क्या बोला? भारत सरकार ने विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में राष्ट्रीय पुरस्कारों का एक नया सेट शुरू किया गया है, जिसे राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के रूप में जाना जाता है। यह पुरस्कार कितनी श्रेणियों में प्रदान किया जाएगा? 4 श्रेणियों में। किसमें? 4 में। किसी वस्तु द्वारा इसकी स्थिति या विन्यास में परिवर्तन के कारण, किसी वस्तु द्वारा इसकी स्थिति या विन्यास में परिवर्तन के कारण प्राप्त ऊर्जा को क्या कहेंगे? स्थितिज ऊर्जा। क्या कहेंगे? स्थितिज ऊर्जा। बेलनाकार, अस्वाश्वित और बहुकेंद्रकीय। बेलनाकार, अस्वाश्वित और बहुकेंद्रकीय किस मांसपेशियों की विशेषता है? धारीदार मांसपेशियां। क्या हो जाएगा? धारीदार मांसपेशियां। वीडियो यदि अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।